आप ये समझ लो कि हम ओम प्रकाश राजभर वो चीज है कि चिड़िया अगर उड़ती हुई जा रही हो तो मैं बता दूं ये कहां बैठेगी। रुको जरा, सबर करो। ये दल बदलू लोग, स्वार्थी लोग, धोखेबाज लोग, इनका कोई चरित्र नहीं है। इनका चरित्र केवल स्वार्थ है, और कभी आपके साथ, फिर हमारे साथ, फिर उनके साथ, फिर उनके साथ भी नहीं। देख लो ओम प्रकाश राजभर के चमचो, तुम्हारा नेता कुछ भी बोलता रहता है भाई, इसीलिए ये दशा है, उसको कोई नहीं पूछ रहा है। खास तौर से अनभक्त एकदम पसंद नहीं करते ओम प्रकाश राजभर को। 24 के चुनाव में आप लोगों ने देखा होगा, उसका बेटा घोंसी से चुनाव हार गया।